legal permission barrier as possible, like copyright and licensing things for the end user. जो कि end user है उसके लिए किसी तरह की copyright का कोई issue ना हो उसको refer करने के. Open मतलब ये free हो, easily accessible हो, किसी तरह का technical barrier ना हो, किसी तरह price का barrier ना हो. That will mean that it is a open thing, open barrier भी नहीं. Open without no barrier, either there is no cost and no other things involved. What does the free means? Open की बात की हमने कहा free. Free मतलब क्या? Nothing comes free. The freedom to study and apply the information. First thing. The freedom to redistribute the copies. The freedom to distribute modified versions. But not all OER. ऐसा नहीं है कि OER सारे के सारे free होते हैं. सब में कुछ ना कुछ conditions होती हैं. इनके भी open license होते हैं. जैसे copyright है ना. Copyright का एक अलग that copyright has been moved from copyright movement to the copyleft movement. उसे बोलते हैं copyleft. That we call copyleft. OER commons has come. Creative commons have come with that thing. That licensing which we will be discussing soon. That what are the conditions we are talking about? Condition may be attribution. CC. You must refer or give the attributes. The source must be attributed. CC condition, previous one. Share alike. If it is written that CC SA, you should share alike the things from the source itself. Non-commercial, no modify. These may be the condition which give the freedom to access, copy, use, adapt and share. These things you can do. Then copy it, you can read. These are 5 R's which I will be discussing in our next lecture. Next lecture, please. So this is about, so open link, we will be moving to the licenses, or that how many licenses are there. As I said, if you go to the copyright thing, you are having the copyright thing, you cannot use it. You cannot give your students in a social platform openly. Even the research gate, I think research gate se waqif honge. Research gate bhi ek tarah se OER ka platform hai, open educational resources ka, RG. Kahi logon ke profile honge. Usme bhi research gate ko notice mila hai, kahi companies se, ka publisher se, that they have got the notices that the member should remove that copyright material. आपने अपने सारे पेपर जो कॉपीराइट पब्लिशर का था, कई लोगों ने उसमें डाल दिए, वो हटाने पड़े, क्योंकि कॉपीराइट पब्लिशर का है, आपका कंटेंट है लेकिन पब्लिशर का कॉपीराइट. सो नाउ बिफोर मूविंग टू द लाइसेंस, वी विल मूविंग हु इज इन्वॉल्वड, हु यूजेस इट, व्हाट टू डेवलप एज ओईआर, व्हाई टू शेयर, व्हाई इंस्टीट्यूट और टीचर्स बी इन्वॉल्वड, एंड व्हाट इज रिक्वायर्ड फॉर ओईआर. No, international agencies, you say UNESCO, Organization of Economic Cooperation of Development, COL, that is Commonwealth of Learning, WHO, national agencies, or international platforms, other platforms like MIT, USK University, National OER Repositories in India, various OER repositories are there, I will be discussing it later, SEMCA, this Commonwealth of Learning का ही part है, Center for Educational Media, Center for Asia, MHRD Government of India is another giving the platform, online platforms like YouTube, your OER platform, Wikipedia, OER Commons, Creative Commons, edX, Moodle, Google Scholar, these are the online platforms, which I will be detailing it later. Now, who uses OER? Students within institutions, students external to institutions, self-learner, teacher, professors, and academicians. Now, what to develop as OER? Just like I have said, course structure resources like MIT, full distance course modules can be developed, course modules or seminars can be given, learning objects like images, video, audio, open textbook and journals. Anything. जो भी आप पढ़ाते हैं भाई क्लास में, कुछ भी चीज छोटी से छोटी चाहे बड़ी से बड़ी, दैट कैन बी डेवलप्ड और मॉड्यूलेटेड इनटू द फॉर्म ऑफ ओईआर.
बंदे इस मतलब कि ये मत सोचिए ये ओईआर है कि वो नहीं ओईआर है, डजंट मैटर. आपका मकसद मैंने कहा कम्युनिकेशन है, दैट इज इफेक्टिव कम्युनिकेशन इज आवर मोटिव. इट डजंट मैटर. कम्युनिकेशन पे याद आता है कि वन पर्सन, एक मैं भी आप ही की जगह से बैठा हुआ था उस समय एक वर्कशॉप में, सेप्टेम्बर में हम ओईआर पे ही वर्कशॉप हो रही थी. देन आई हैड सम क्रेडिट. सो प्रोफेसर आर श्रीनिवास फॉर टेलिंग अस इन एन इंसिडेंट दैट इन महाराष्ट्र, ही वाज सेइंग दैट आई वेंट महाराष्ट्र, देन सम मराठी स्टूडेंट्स किड्स टोल्ड हिम कि सर हमको हमारे सर इंग्लिश ग्रामर मराठी में बड़ा अच्छा समझाते हैं. जी हाँ. सो व्हाट भाई, मुद्दा क्या है समझने से है ना. हम 200 साल से गुलामी करते रहे और इंग्लिश अभी भी माना क्या हमारे लिए. सॉरी टू से यू नो वेरी डेवलप्ड इकोनॉमिक कंट्रीज, जर्मनी, जापान, रसिया, सो मेनी कंट्रीज आर एग्जाम्पल वेयर एवरी एजुकेशन इज इन देयर ओन लैंग्वेज. और हमारे में आधा बच्चा तो वैसे ही परेशान है भैया, आधा तो वो इंग्लिश से मरा मरा है. आप एग्री करेंगे इस चीज. आई हैव बीन टॉट इन दी टीपीएस. आई यूज्ड टू से, लाइक कई लोग बोलते हैं मैं डीपीएस से हूं, मैं कॉन्वेंट से हूं. आई यूज्ड टू से टीपीएस, इट टाट पट्टी स्कूल. रोज टाट पट्टी क्रॉल करना, झाड़ू मारना. कम पढ़े, बहुत पढ़े बात नहीं कह रहा हूं मैं. हम लोग पढ़े हैं सब कुछ, वो कोई बात नहीं. बट इंग्लिश इज नॉट ए प्रॉब्लम, इट्स अ मेंटल बैरियर ओनली. अब वो भी हम लोग डालते हैं. अबे तो दो लाइन ढंग से नहीं लिख सकता है, बोलते हैं हम लोग, खुद बोलते हैं बच्चों को. वो मेंटल बैरियर है, वो ग्रोथ को रोक रहा है हमारी, उसके सोचने समझने की शक्ति को रोक रहा है. यू नो हर चीज उल्टी है. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट अ फॉरेन लैंग्वेज, एनी फॉरेन लैंग्वेज, अगर बच्चा क्या करता है सबसे पहले, लैंग्वेज कैसे सीखता है, सबसे पहले बच्चा सुनता है. आपका छोटा बच्चा, आपको याद करें, छोटा बच्चा पहले सुनता है, फिर बोलता है, फिर लिखता है. ऐसा हमारी मदर टंग में होता है. इंग्लिश में क्या होता है, एग्जैक्टली इसका उल्टा. जो नेचर से उल्टी चीज चलेगी भैया तो समझ में कैसे आएगी. वो आपके आपके यू कैन से इट इज इट कैन एंटर इनटू योर सबकॉन्शियस माइंड. वो आपको सहजता नहीं दे पाएगी. वो हमारे सिस्टम का पार्ट हो सकता है, लेकिन वो मेंटल बैरियर अगर बच्चे का हटा देंगे आप, उसे कहेंगे कि बेटा मुद्दा समझने से है, चीजों को समझने से है. आप यू प्रेजेंटेड इन मोर एंड मोर पिक्चोरियल फॉर्म डिपिक्शन. इफ यू हैव अ लैंग्वेज प्रॉब्लम, ओके, split it into the simple sentences, do it, present it pictorially, refer the things again and again. वो तो क्या लेक्चर हम एक बार देते हैं चले जाते हैं, बच्चा भी सोचता है कि हाँ बच्चे के लिए तो कहानी खत्म हो गई. रेडियो जैसा हो जाता है कि एक बार बोल के चला गया, दोबारा नहीं बजेगा. ओ यार आपको अपॉर्चुनिटी देता है उन बच्चों के लिए जो आपके पूछ नहीं पा, जो आपका 80% बच्चा है. महाराज ये ध्यान रखे, मैं कहता हूँ वो 10% बच्चा तो कोई भी अगर आप नहीं भी पढ़ाओगे भाई तब भी पढ़ लेगा वो, जिसको आप अपना असेट मानते हैं. सॉरी टू से असेट वो है अगर 80% के साथ आप कुछ कर पाए. उनके लिए करना है तो तब हमें इन चीजों की जरूरत है. दी आर दोज आर द गैजेट्स इन बाय विच वी कैन ट्रिगर द थिंग्स. उनके लिए थोड़ा सा सोचे हम, उनका दोष नहीं है कि वो मतलब, क्योंकि उसके बाद में क्या होता है ना, बच्चा करते करते वो कहता है छोड़ मेरी समझने में आ नहीं, पहले हथियार डाल चुका होता हूँ. और लास्ट लास्ट में ऐसा होता है कि वो फिर वो समझने का फिर कपाट बंद करके बैठा रहता है क्लास, बिकॉज हमने पहले तो उसे रोका, फिर उसे समझने से रोका, फिर उसे कहा कि तू रहने दे, अभी तो बैठ जा, तू रहने दे, दैट काइंड ऑफ थिंग. तो वो बच्चा फ्रस्ट्रेट होता रहता है. अगर मैं ओपन एजुकेशन रिसोर्सेज में उस चीज को लेके आऊंगा तो बच्चा 40 बार उसको देखेगा, नहीं समझ में आया पॉज करके देखेगा यहां पर क्या था. दैट हेजिटेशन विल कम आउट. दैट इज द पर्पस, यू नो. नो व्हाट टू डेवलप एज ओईआर, व्हाट एवर यू नो विच इज फैक्चुअली करेक्ट कैन बी डेवलप्ड एज ओईआर. इट शुड बी फैक्चुअली करेक्ट, सॉरी टू से. इट शुड नॉट बी योर ओन ओपिनियन ऑन ओन थॉट, मे बी ओन थॉट इन सम सब्जेक्ट्स, नॉट्स एंड ह्यूमैनिटीज, इट मेक्स सेंस. नाउ व्हाई अगेन दैट रीजन टू अडैप्ट एन ओईआर, टू एड्रेस ए पर्टिकुलर टीचिंग स्टाइल और लर्निंग स्टाइल. It is called blended learning, you know, teaching pedagogy. I am not a student of education, I am of purely of sciences. But being a multidisciplinary student, I have done pharmacy. I am postgraduate in pharmacy as well as postgraduate in management. I have done MBA from IGNU, that has been a hurricane task, as you can understand. I am PhD in chemistry, PhD in pharmacy, two PhDs, and postdoc in different subjects. So that multidisciplinary approach, I learned the things. You know,
सो टीचिंग स्टाइल्स में डिफर, टीचिंग पैडागॉजी में डिफर हो सकता है। आप क्या करें किसी चीज को, अगर मैं डायरेक्ट ऐसे समझा रहा हूँ, अगर मैं उसको थोड़ा विजुअली भी समझा दूंगा कि भैया ये चीज ऐसी होती है, रोटरी वैक्यूम ऑपरेटर, केमिस्ट्री के कितने लोग हैं जान सकता हूँ, कोई केमिस्ट्री का, साइंसेस का एक दो लोग, चलिए कोई बात, कोई भी चीज है, कोई इंस्ट्रूमेंट ऐसे फॉर एग्जाम्पल, मैंने उसको उस बच्चे ने देखा ही नहीं, हो सकता है पीएचडी करते करते तक भी ना देखे, तो क्यों ना मैं उसको उसकी वर्चुअल कंडीशन में जो चलता हुआ दिखा के उसका एक वीडियो कहीं से यूट्यूब से ढूंढूं, रात को जब मैं फुर्सत में बैठा हूँ, थोड़ी देर पहले मैंने ढूंढा, वो लिंक लिया और प्रेजेंटर है तो वहां दे दिया, नहीं तो शेयर कर दिया, देख लो भाई ऐसे काम करता। जब बच्चा देख लेगा ना उसकी फंक्शनिंग को, तो उसकी ग्रैस्पिंग अच्छी होगी, तो समझेगा उसको अच्छा। दैट सिंपल थिंग्स यू कैन डू, यू कैन, यू जस्ट नीड टू शेयर द लिंक्स, बच्चा उसे जरूर खोलेगा। इट इज माई एक्सपीरियंस, आई यूज टू अडैप्ट दैट थिंग इन माई पीजी स्टूडेंट्स, दैट आई यूज टू बिफोर गोइंग टू द क्लास, व्हेन गोइंग टू द बैक I used to scroll the YouTube videos and whatever is relevant, I just share the videos even in the late night in my WhatsApp group of PG students. So whenever I am coming for my lecture, they come prepared. Little bit they know better. At least that background is clear. So for a different discipline, for a different learning environment, diverse needs, cultural preference, specific pedagogical needs and school or district standardized curriculum, we can do that thing. Why to share? Technological and economic drivers. Increased broadband availability we are having. Increased hard drive capacity, as I have told, capacity we are having. Choti si pen drive mein kai TB hum hai, 2-2 TB ka aapka hard disk leke hum log ghoomte hain. Rise of technologies to create, distribute and share the content. Provision of simple software tools. Simple, simple cheeze hai, jiske liye programming karni padti thi, aaj wo applications mein aate hain. Simple applications hai. बहुत चीज इजी है हमारी, हम कभी उसे ट्राई नहीं करते, आप ट्राई करके देखिए तो सही, इट वुड बी वेरी वेरी इजी। कई चीजें जो हम जो रेफरेंसिंग करते हैं, कई लोग अच्छे पेपर्स लिखते हैं, रेफरेंस करने में वो कहते हैं यार पेपर तो हम लिख देंगे, रेफरेंसिंग करना सबसे टफ काम है, एक जगह से रिजेक्ट हो गया तो बोला रेफरेंस आई हैव टू चेंज, देन इट विल टेक 4-5 days। जेंटलमैन, इट नीड्स जस्ट ए क्लिक इफ यू नो द एक्सेल, इफ यू नो द कंप्यूटर, उसको आप रेफरेंसिंग को सीखे से ही बहुत जल्दी चेंज हो जाती है फॉर्मेटिंग, हॉवर्ड से वैंकूवर, वैंकूवर से उसमें एक क्लिक के साथ चेंज हो जाती है, लर्न कीजिए देखिए सही। डिक्रीज कॉस्ट एंड इंक्रीज क्वालिटी ऑफ कंज्यूमर टेक्नोलॉजीज डिवाइसेस फॉर ऑडियो फोटो एंड वीडियोस। सोशल ड्राइवर्स टू एक्सपैंड एक्सेस टू लर्निंग फॉर एवरीवन। भाई लर्निंग क्यों, द्रोणाचार्य क्यों अर्जुन को ही पढ़ाएंगे, सबको पढ़ा सकते हैं। दिस इज कॉल्ड एक्सेस इक्विटी and quality, three cardinal principles of education policy. हमारी education policy के three cardinal principles, सबको access होनी चाहिए बराबर के साथ and with quality. Quality can't be compromised. To promote lifelong learning for both the individual and the government, to bridge the gap between non-formal, informal and formal learning. भाई मैं आज कुछ और पढ़ना चाहता हूँ, क्यों age barrier क्यों हो, open education resources से पढ़ लो, certificate होना ना होना is a different issue, उसके लिए भी प्रावधान किया गया। Why institute should be involved? जहां पर कहानी आपकी नैक वाली आ गई, पीजी कॉलेज वाले ध्यान दें। Sharing college, sharing knowledge is in line with academic traditions and a good thing to do. Educational institutes should leverage taxpayers money. मैंने कहा taxpayers money पे institutes चलते हैं, तो share क्यों नहीं होना चाहिए उनका knowledge? It should come. अगर आप DST से project करते होंगे, DST में बात देता है, you should publish the papers. At least one of the papers should be in national journal, which should be free. ताकि भाई डीएसटी ने पैसा दिया, पैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दिया, आप छपा आप यूएस के जर्नल में रहे हो, वो भी कॉपीराइट अपना नहीं है, अपना आप भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते हो, तो भैया आपने तो गवर्नमेंट का पैसा उसको दे दिया, यूएस गवर्नमेंट को दे दिया, फायदा क्या हो? तो दैट वो जो है उसको पे करना होगा, वापस करना होगा उस चीज को इन द फॉर्म ऑफ एजुकेशन। दैट्स व्हाई वी नीड दैट थिंग। क्वालिटी कैन बी इंप्रूव्ड एंड द कॉस्ट ऑफ कंटेंट डेवलपमेंट रिड्यूस बाय शेयरिंग एंड रीयूजिंग। जैसे हम शेयर करते हैं ना, रीयूज करते हैं, चीज जो है क्वालिटी बढ़ती है। इट्स गुड फॉर द इंस्टीट्यूशनल पब्लिक रिलेशन। देखा होगा आपने NIRF रैंकिंग होती है हमारी, है ना, नेशनल लेवल पे, टाइम्स हायर एजुकेशन सर्वे है इंटरनेशनल लेवल पे, पब्लिकेशन और OER रिपोजिटरी बहुत काउंट करते हैं। न्यू कॉस्ट रिकवरी मॉडल, ग्रोइंग कॉम्पिटिशन, शेयरिंग स्पीड्स अप, न्यू लर्निंग रिसोर्सेज, स्टिमुलेट इंटरनल एनवायरमेंट, इनोवेशन एंड रीयूज। NAC की जहां तक मैं बात कर रहा था, NAC नीड्स अ थिंग that you should focus on novel teaching pedagogy methods. They have the different points on that. You can develop your own repository. आपको कहा गया है कि आप अपनी हर एक कॉलेज की अपनी वेबसाइट तो होनी ही चाहिए, ठीक है।
वेबसाइट आप बनाते हैं तो वेबसाइट में कम से कम देखिए मैं साल भर चीजें पढ़ाता हूँ, आप होता क्या हमारी आदत होती है यार वो नोट्स कहाँ गए, पिछली बार वाले वहां रखे थे, इसी ड्रॉर में तो रखे थे, अरे भाई ड्रॉर गूगल में आपके पास गूगल ड्राइव है, यू पुट इट इन दैट ड्रॉर, गूगल ड्राइव में रखिए ना उस चीज को, और कुछ नहीं है, आप नहीं कर सकते स्कैन, पहले तो स्कैन कर दीजिए उस डॉक्यूमेंट को अगर आपके पास है, स्कैन करके फोल्डर बनाइए गूगल ड्राइव में रखिए, टॉपिक वाइज रखिए, जो टॉपिक है वो शेयर कर दीजिए बच्चों के साथ, उसका लिंक शेयर कर दीजिए, कांट वी डू दैट, और उस रिपोजिटरी को क्यों ना हम कॉलेज वाइज बना ले, भैया ये केमिस्ट्री का फोल्डर है, वो फोल्डर ओपन होगा सबके लिए, किसी को जब चाहिए वहां से ले लेगा, थर्ड ईयर का स्टूडेंट है उसे फर्स्ट ईयर का कोई टॉपिक एक्सेस करना है तो उस फोल्डर में जाएगा, फर्स्ट ईयर में जाएगा, आप ऐसा करके देखिए ये मेरी स्कूल की रिपोजिटरी, यू कैन से दैट इट इज अवर टीचिंग पेडागॉजी, सिंपल, कुछ पैसा नहीं रखना साहब इसके लिए, हर चीज के लिए पैसा नहीं चाहिए होता, हर चीज के लिए फंड्स की जरूरत नहीं होती, सिंपल जीमेल आईडी चाहिए, गूगल ड्राइव में मेरे ख्याल से 15 या 25 GB हो देता है ना, और उसमें भी जो बड़े बड़े रिसोर्स हैं उसको लोड मत कीजिए, उसकी भी लिंक डालिए भाई कहीं किसी और में, उसका लिंक डाल दीजिए वहां पर, एक पेज में लिंक डाल दीजिए, बाय दैट वे सिंपली यू कैन डू द वंडर्स, आप देखेंगे वो एक्सेस होना शुरू होगा, बच्चों को जो चीज पढ़ानी है वो एक बना दिए भाई ये इस क्लास का फोल्डर है, वो फोल्डर शेयर हो जाए, वो पीजी कॉलेज आपकी अपनी वेबसाइट में स्क्रॉल में डाल दीजिए, दैट बाय दैट वे यू कैन जस्ट डू द वंडर्स फॉर योर नैक, सिंपल, व्हाई टीचर्स रिसर्चर्स बी इन्वॉल्व, obviously motivation, altruistic motivation of sharing, personal non-monetary gain like publicity, free sharing can be good for economic or commercial reasons as a way of getting publicity, reaching the market more quickly, gaining the first mover advantage, जैसे कि कहा गया कि भाई अगर आप अच्छा पढ़ाते हैं तो क्यों आप अपनी क्लास को अपने कॉलेज को पढ़ाएंगे, भाई मेरी भी पोस्टिंग इस पीजी कॉलेज में हुई है, आप क्या ये नहीं चाहेंगे कि आप इस सब्जेक्ट को इतने सालों से पढ़ा रहे हैं तो आपका देश के किसी और कोने में बैठा हुआ बच्चा भी आपको पढ़े, आपको सीखे, बाय दैट वे आप उसको लर्न करने का जो लर्निंग एनवायरनमेंट है वो ओपन कीजिए ना, उसको आप फोल्डर में अपने को ओपन करते हैं, अपनी शेयरिंग करते हैं अपने प्लेटफॉर्म पे, फेसबुक में ही हम डालते हैं, हमारे देखा होगा आपने प्लस टू के लेवल के कई टीचर जो है बड़े अच्छे अच्छे सिंपल फॉर्मुलाज ऑफ ग्रामर दे पुट इनटू दैट सोशल मीडिया और हम उसे शेयर करते हैं, हायर एजुकेशन में कोई नहीं करता है, देखा होगा अपने इंग्लिश ग्रामर की टिप्स आती हैं, इसकी टिप्स आती हैं, टीचर्स डू दैट थिंग, कांट वी डू दैट सिंपली, सो आप कुछ मत कीजिए, मकसद मैंने कहा मकसद बच्चे तक पहुंचाना है ना, आप जितना सिंपल अपने हाथ से लिखिए, स्कैन कीजिए, इनपुट इट इन योर फेसबुक वॉल मेंट फॉर योर स्टूडेंट्स, आप एक फेसबुक वॉल बना लीजिए अपने अपने कॉलेज के लिए या एक अपने सब्जेक्ट का बना लीजिए, कीप इट ओपन, देन यू विल गेट द रिकॉग्निशन, so sometimes it is not worth to the effort to keep the resources close if it can be of value to other people one might just as well as share it for free, aur aisa bhi nahi hai ki aapko koi cheez lagti hai cheeze the journal of mar agar aap if you are in sciences they are a journal of negative reporting, even the failure things, even the fail experiments must be reported, even the fail experiments must be reported, yes, ये भी कंट्रीब्यूशन है कि ये बताना कि भैया ये मत करना, ये नहीं होगा, आप एफर्ट्स टाइम बचा रहे हो वही लोगों का, दैट्स व्हाई जर्नल ऑफ नेगेटिव रिपोर्टिंग सारे स्ट्रीम्स में है, भाई ये मैंने किया इसके बाद कुछ नहीं हुआ, दैट इज आल्सो योर कंट्रीब्यूशन माय डियर, आप बता रहे हो लोगों को, एडिसन ने क्या कहा था कि 99 फेलियर्स ही को मेरा क्रेडिट, उन 99 फेलियर्स को ही मेरा क्रेडिट जाता है 100 इन्वेंशन जो मैं कर रहा हूं, तो बाय दैट वे Academic alliances is possibility of increased opportunity for collaboration. Collaborations, जब तक आप ओपन अप नहीं होंगे, मैं पीजी कॉलेज डाक पत्थर में पढ़ा रहा हूँ, कहते होते मेरे जो है पत्थर जो है रेता बन गया, और मुझे बगल वाले को पता नहीं कि ये भैया इतना पढ़ाता है, कैसे पता चले, कोलैबोरेट कहां से होगा, कोई प्रकट जर्मनी से तो प्रोफेसर आएगा नहीं कि मुझे सपना हुआ डाक पत्थर में एक टीचर है, यू हैव टू बी ग्लोबल, कभी आपने सोचा है कि कैसे पता चलेगा, अगर आपको लाइफ एक ही मिलनी है भाई ऐसा तो नहीं यार अगली बार देखेंगे, ऐसा तो है नहीं, तो क्यों ना जब हम एक्सेल कर रहे हैं थोड़ा मेहनत कर रहे हैं तो क्यों ना वो, और ये ऐसा कोई जरूरी नहीं है साहब कि रिसर्च ही है, हर चीज आपका पढ़ाने का, दैट टीचिंग पेडागॉजी में भी यूनिक, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज ऑफ दे आर पेइंग ह्यूज इन यूएस एंड यूरोपियन कंट्रीज, बट दे नीड द पीपल हु कैन वर्क ऑन द स्टूडेंट्स ऑन द टीचिंग पेडागॉजी ऑन द रिसर्च, दे आर हैविंग 75-25 रेशियो, उनकी जो हमारे यहाँ बोल जाता है आपको पढ़ाना है टीचिंग आपका कार्य है, वहां बोलते हैं टीचिंग एंड रिसर्च 75% टीचिंग एंड 25% रिसर्च, और रिसर्च ड्राइवर में उल्टा भी होता है 75% रिसर्च एंड 25% टीचिंग,
जो कर रहे हैं, मैंने कहा ना आप कभी फुर्सत में बैठ के आवर्स में अपनी सैलरी कैलकुलेट कीजिएगा, जितना घंटा आप देते हैं क्लास में, और उसके बाद मंथ की सैलरी कैलकुलेट कीजिएगा, तब आप क्या जस्टिफाई कर पाएंगे उस सैलरी एकेडमिक एलायंसेस। सो पीपल विल कम टू नो जब आप ग्लोबल होंगे। आप कुछ देखिए, शो ऑफ शो तो